नमस्कार, मैं सरिता शर्मा। आप देख रहे हैं दैनिक खबर शेखावाटी न्यूज, जहां आपको मिलती है आपके इलाके की सबसे भरोसेमंद व ताजा खबरें। तो चलिए शुरू करते हैं आज के मुख्य खबर के साथ। चित्तौड़गढ़ में ऑरेंज अलर्ट, मूसलाधार बारिश से किसानों के खिले चेहरे। देखिए चित्तौड़गढ़ से हमारी ये ब्यूरो रिपोर्ट। चित्तौड़गढ़ जिले में मौसम विभाग के ऑरेंज अलर्ट का असर दिखाई देने लगा है। तेज मूसलाधार बारिश का दौर शुरू होने से किसानों और आमजन के चेहरे खिल उठे हैं। वहीं सुरक्षा को ध्यान में रखते हुए निजी और सरकारी विद्यालयों में छात्रों के लिए अवकाश घोषित कर दिया गया है। प्रशासन ने लोगों के सतर्क रहने की अपील की है। देखिए ये पूरी रिपोर्ट।